जुलूस मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हर साल बड़ी शान शौकत से निकाला जाता है। इस साल बिजाओ अहले सुन्नत आवाम ने मशवरा किया है कि जिला ततक्कुर मध्य प्रदेश हमारा दारुल इफ्ता है। इस वक्त शहर की तमाम उलमा अपने घरों से बेघर हैं। कुछ उलमाए किराम को शिद्दत के साथ मारा गया, उनको जेल भेजा गया, जो भी गुनाह है। जिसको लेकर सभी आवाम की तरह में नतीजा निकला है कि हम अपने शहर बाजार में ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुलूस नहीं निकालेंगे। और प्रशासन से हमारी मांग है बेगुनाह लोगों को जब तक न्याय नहीं मिलता है हम कोई भी निर्वाह धूमधाम से नहीं करेंगे, क्योंकि छतरपुर शहर में डर का माहौल आज ही है। सैकड़ों लोग अपने घरों से बाहर हैं और हमारी प्रशासन से मांग है ये है कि जो 150 नाम अज्ञात नाम हैं उनके नाम मुलक किए जाएं, जिससे शहर में जो डर का माहौल है वह शांत हो सके। और इस तरह की CBI जांच की जाए कि हम सभी मुस्लिम समुदाय के लोग मांग करते हैं। और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शान अकादत में गुस्ताखी करने वाला मुंबई का रामजी महाराज जिस पर 40 से ज्यादा FIR है, आज भी गिरफ्तार नहीं हुआ है। जुलूस मोहम्मदी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जो हर साल बड़ी शान और शौकत के साथ निकाला जाता था, इस साल अलीपुरा के जिम्मेदारान और अवाम अहले सुन्नत ने मशवरा किया है कि जिला छतरपुर मध्य प्रदेश हमारा दारुल इफ्ता इस वक्त शहर के तमाम उलमा अपने घरों से बेघर हैं। कुछ उलमाए किराम को शिद्दत के साथ मारा गया और उनको जेल भेजा गया, जो बेगुनाह हैं, जिसको लेकर अवाम अहले सुन्नत अलीपुरा नतीजा निकाला कि हम अपने गांव अलीपुरा में ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का जुलूस नहीं निकालेंगे। और शासन प्रशासन से हमारी मांग है कि बेगुनाहों को रिहा किया जाए। तमामी अवाम अहले सुन्नत अलीपुरा से गुजारिश है ईद मिलादुन्नबी अपने घरों पर मनाएं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।